बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। गाइस इस वक्त मैं मौजूद हूँ औरंगी टाउन, गुलशन ए बहार। और यहाँ का एक बहुत ही मशहूर ये फूड स्ट्रीट है और इस शाहराह को कहते हैं शाहराह कदाफी। और यहाँ पर एक पॉइंट है जो कि तकरीबन आज से 3 साल पहले बहुत ज्यादा मशहूर हुआ था और उस शोहरत की वजह जो थी एक बहुत ही मुनफरिद डिश। और वो डिश कराची की पहचान है, खास तौर पर यहाँ के जो लोग हैं खाना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। जनाब चाप, और ये जो स्पॉट है इसको कहते हैं रुस्तम चाप हाउस। आज काफी अरसे के बाद यहाँ पर आना हुआ है। आज हम देखेंगे कि इनकी क्वालिटी, इनका मयार, वो जायका आज भी मौजूद है या नहीं, या जायके में कोई कमी आ गई है या पहले से ज्यादा इनके जायके में बेहतरी आ गई है। इंशाअल्लाह ताला आपको भी विजिट कराएंगे, इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट रिव्यू देंगे। इस शाहराह की अगर बात की जाए, माशाल्लाह से बहुत ही मसरूफ शाहराह है और हर तरह के फूड स्टॉल्स यहाँ पर मौजूद हैं। ट्रैफिक का बहुत ज्यादा फ्लो है, आबादी इस शाहराह पे के आसपास बहुत सारी सोसाइटीज होने की वजह से ज्यादा नजर आती है। और यहाँ से जनाब आप देख सकते हैं कि कराची का जिस तरह की शाहराहों का हाल है, इस शाहराह की हालत भी कुछ इसी तरह की नजर आती है। बहरहाल ये है रुस्तम चाप, और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे लोग मौजूद हैं, फूड एंजॉय कर रहे हैं। स्पेशलिटी जो है इनकी चाप के हवाले से है, माशाल्लाह से बहुत अच्छी खुशबू पूरे इस एरिया में फैली हुई है। सर यहाँ पर चाप लगाने में मसरूफ है और माशाल्लाह से कारोबार इस वक्त उरूज पर है। अच्छा जी, इस तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पर पूरी पराठे माशाल्लाह से तैयार हो रहे हैं और भाई साहब बड़ी तेजी में पूरी पराठे की तैयारी में मसरूफ है। ये देखें जी, माशाल्लाह। अच्छा जी, इस तवे पर भी, अच्छा यहाँ पर खास बात यह है कि चाप को जिस अंदाज में बनाया जाता है, जिस तरह के मसाले इस्तेमाल किए जाते हैं, उसका जायका बहुत ही अच्छा होता है। चिकन चाप की क्वालिटी आप देखें माशाल्लाह से, चेस्ट को किस तरीके से इन्होंने तैयार किया, बहुत ही जबरदस्त माशाल्लाह। काफी सारे कारीगर माशाल्लाह से इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं जो रिवायती इस डिश की तैयारी में मसरूफ हैं। बहुत सारे लोग इस वक्त आ रहे हैं, माहौल बना हुआ है जी, माहौल बना हुआ है माशाल्लाह माशाल्लाह। हमने भी ऑर्डर किया है और देखते हैं जनाब, हमारा ऑर्डर तैयार होता है फिर चापे ट्राई करते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला रिव्यू देंगे। इस फिजा में, इस माहौल में, भूख की शिद्दत में सही मायनों में इजाफा हो गया। हर तरफ से खाने पीने की बहुत सारी अच्छी अच्छी खुशबुएं आ रही हैं। भाई कुछ कह रहे हैं, भाई कुछ कह रहे हैं, कुछ इन्होंने कहा, क्या कह रहे हैं? कुछ नहीं सर, मैं क्या कहूँगा। कुछ पराठे का जिक्र किया, मैंने बोला भाई को अच्छा सा वीआईपी सा पराठा देना। क्या बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, एक चीज कि अगर आप फैमिली के साथ भी आना चाहें तो फैमिली के लिए भी सिटिंग एरिया मौजूद है और ये बड़ी अच्छी बात है कि यकसा मौके होने चाहिए। फैमिलीज के लिए भी इंटरटेनमेंट का, रिक्रिएशन का एक बेहतरीन जरिया होता है खाना पीना। तो यहाँ पर इन्होंने एहतमाम किया हुआ है। रास्ता बहुत ही सिंपल सा है, जर्मनी स्कूल के बिल्कुल सामने है अफशा पैलेस, नाम याद रखिएगा, अफशा पैलेस के बिल्कुल सामने।
तो गाइस हमारा ऑर्डर आ चुका है। चाप की क्वालिटी बहुत अच्छी लग रही है और देखते हैं इसका जायका कैसा है। माशाल्लाह बिल्कुल टेंडर है, मसालों में लिपटा हुआ। बहुत ही अच्छी क्वालिटी है माशाल्लाह।